दोस्तों आप लोग इन भाई साहब से मिलिए जो कि चॉकलेट से दुनिया की कोई भी चीज बना देते हैं। लेकिन आज इन भाई साहब से एक लड़की बोलती है कि मुझे पता है कि तुम चॉकलेट से दुनिया की कोई भी चीज बना सकते हो, लेकिन तुम्हारे अंदर रियल टैलेंट है तो तुम मेरे लिए एक खरगोश बनाकर दिखाओ जो देखने में एकदम रियल लगना चाहिए। तो ये भाई साहब उस लड़की की बात को सुनकर गुस्से से लाल हो जाते हैं और चॉकलेट से खरगोश को बनाने लगते हैं। लेकिन ये भाई साहब जब तक चॉकलेट से खरगोश को बना रहे हैं, अगर आपको चॉकलेट खाना पसंद है तो वीडियो को लाइक करो, अगर आपको केक खाना पसंद है तो कमेंट करो, अगर इनमें से दोनों पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। तो दोस्तों लास्ट में ये भाई साहब ऐसा खरगोश बनाकर तैयार करने वाले हैं जिसको देखकर आप भी हैरान हो जाओगे। दोस्तों आप ही लोग देख लो लड़के ने लास्ट में खरगोश को कितना मस्त बना दिया। यह देखकर लड़की बहुत ज्यादा खुश हो जाती है।